कबूतरों की मजीद वीडियो देखने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन पर क्लिक करना ना भूलें। शुक्रिया। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد السلام عليكم ناظرين لائن دار دیکھ رہے ہیں پاکستان کا سب سے پہلا کبوتر بازی کا ہائی ڈیفینیشن چینل پاکستان پیجن ایسوسی ایشن اور میں ہوں آپ کا ہوسٹ حسن میر آج ہم جناب یہاں پہ اس وقت موجود ہیں وصل پورا میں واجد بٹ صاحب کے گھر پہ اور ان کے لال آنکھوں والے کچھ کبوتر اور ایک دو میں نے کہا کہ سیالکوٹی کبوتر بھی ان کے پاس بڑے اچھے ہیں میں نے کہا دو کوئی کبوتر سیالکوٹی بھی دکھائیں تو جناب ہم دوبارہ واپس آ گئے ہائی ڈیفینیشن مووی پہ کیونکہ آج کل اندھیرا جلدی ہو جاتا ہے اور واجد بٹ صاحب ماشاء اللہ آتے ہیں 5 بجے اپنے کام سے فری ہو کے تو دیٹس وائی ہم نے ہائی ڈیفینیشن مووی بنانا بہتر سمجھا کہ آپ کو اچھی کوالٹی میں ہم دکھا سکیں مووی تاکہ جو بھی کبوتر دکھائیں وہ آپ کو کلیئر ان کی جو اوریجنلٹی ہے وہ سامنے آئے آپ کو نظر آئے تو السلام علیکم سر وعلیکم السلام بٹ صاحب کیا حال ہے اللہ کا شکر اچھا ذرا نا کیمرے کی طرف دیکھ کے بولیں آپ کی شکل بھی دیکھیں نا لوگ اللہ کا شکر بھائی اور اپنا کم سے کم کیسے چل رہا جی شکر اللہ پاک تو کتنے بجے آپ آ جائیں میں تو لیٹ آیا ہوں میں تقریباً آ جاتا ہوں 4:30-5 بجے تک آ جاتا ہوں 4:30-5 بجے تک ٹھیک ہو گیا اچھا بٹ صاحب یہ بتائیں کہ لال آنکھوں میں کون سی بریڈ ہے آپ کے پاس میں نے آپ کو کہا تھا کہ لال آنکھوں والے اور سیالکوٹی کو دکھا دیں لال آنکھوں والے وہی ہیں کمگر کبوتر ہی ہوتے ہیں لال آنکھوں والے کمگر کبوتر ہیں کمگر بریڈ آپ آج شوق کروائیں گے اور سیالکوٹی بریڈ کا شوق کروائیں گے ایسے ہی ہے جی اچھا ناظرین آپ کو بتا دیں کہ ابھی کچھ سال سے انہوں نے اڑانے شروع کی ہیں کپ وغیرہ میں حصہ لینا شروع کیا ہے بازی وغیرہ نہیں کھیلتے یہ صرف کپ وغیرہ میں حصہ لیتے ہیں بٹ صاحب یہ کتنے سال سے کپ وغیرہ میں آپ حصہ لے رہے ہیں تقریباً کوئی ہو گیا 2-2.5 سال ہو گئے ہوں گے یعنی کہ 2 سال پچھلے 2 سال ہاں جی میری 2 سال سے آپ کپوں میں حصہ لے رہے ہیں ہاں جی صحیح اس میں یہ اپنا بھی ایک کپ اڑانا شروع کیا ہوا ہے انہوں نے علاقائی کپ اڑا رہے ہیں اسے آہستہ آہستہ ایکسپینڈ کریں گے بڑھائیں گے اس کا علاقہ بہرحال اس میں ان کی اچھی پوزیشنیں رہی ہیں وہ ویڈیو بھی پہلے ان کی چل چکی ہے بٹ صاحب آپ نے زبانی بتائیں کہ کیا کیا مطلب کون کون سے کپ میں حصہ لیا ہوا تھا اس کے کیا رہا آپ کا ریکارڈ یہ ہمارے ادھر تقریباً کپ اڑے تھے 5-6 کپ اڑے تھے ایک جو ہے وہ اظہر کلب والا آتا ہے وہ کپ ہے وہ میرے خیال میں ڈاکٹر اظہر صاحب وہ میرا استاد بھائی بھی ہے اچھا اچھا لالا فرید خان صاحب کا شاگرد ہے تو میں بھی ان کا شاگرد ہوں تو ایک وہ اڑاتے ہیں اس میں تقریباً تھی 100 تو تقریباً کوئی میرے خیال میں 26 یا 27 چھتے تھی وہ تو بڑا کپ ہوا ہاں جی لاہور کپ تھا وہ اچھا تو ماشاء اللہ اس میں بھی ہماری 5ویں پوزیشن آئی ہے صحیح تو باقی کپوں میں 2-3 کپوں میں ہم آئے ہیں فسٹ 1-2 کپوں میں سیکنڈ آئے ہیں تو بہترین اچھا پرواز رہی ہے اچھا یہ تو اسو کے 2 کپ اڑے نا جس میں آپ نے سالے پچھلے سال آپ نے بیساکھ میں اڑائے اڑے ہاں جی بیساکھ میں تھا نا ہاں جی تو اس میں کیا پوزیشن رہی اس میں بھی یہ ڈاکو ڈار کی 3 بازیاں تھیں اس میں ہم فرسٹ آئے تھے ماشاء اللہ ہاں جی اچھا یہ بتائیں کہ پچھلے سال آپ کا جو بیسٹ ٹائم ہے وہ کیا رہا وہ تقریباً میرے خیال میں 6:00 تو تقریباً 16 یا 17 منٹ 6:15 تک ہاں جی مجھے یاد ہے 6:17 تھے آپ کا آخری ہاں جی اس دفعہ آپ کا جو بیسٹ ٹائم ہے وہ کہہ رہا ہے اس وقت یہ تقریباً اس وقت تو یہ ہوا نا کہ ایک آدھا کبوتر سامنے آیا تو نہیں بیٹھا اندھیرا زیادہ ہو گیا تھا تو اس سے پہلے تقریباً 5:30 پھر دوسرا کبوتر تیسرا کبوتر بیٹھا ہے ہمارا کوئی 6:21 پہ ماشاء اللہ اتنی جلدی اتنی بڑی اچیومنٹس اتنی جلدی شام بڑی بات ہے آئیے ناظرین آپ کے ان کبوتروں کا شوق کروائیں جن کے آگے بچے اڑا رہے ہیں اور جناب چھت بناتے ساتھ ہی شام ہونے لگ گئی ماشاء اللہ اور یہ نہیں کہ صرف زبانی کلامی شام مور کھا کے شام یہ ثابت کر رہے ہیں کہ ان کے پاس واقعی بہت اچھے کبوتر ہیں پہلے سال تو ہم نے 5 بچے ڈالے تھے ہاں کیا پہلے سال جب ہم نے شو کیا نا تو ہمارے 5 بچے تھے اس میں کتنی کلیوں کے تھے تقریباً 1-2 کلی سے لے گئے تھے 3-4-5 کلی تک بس کیا 5 بچے تھے تو بچے وہ شام تک بیٹھے تھے ایک بچہ بھجن والا رات رہ گیا تھا سامنے کھڑا رہا تو نہیں بیٹھا گیا اسے تو باقی تقریباً 4:30-4 بجے تک بیٹھے تھے بچے بچے بڑی بات ہے بڑی بات ہے آئیے جی ان کا شوق کروائیں آپ
जी भाई साहब, कौन से कबूतरों से शुरुआत कर रहे हैं जी? ये सर सियालकोटी कबूतर है, नील दुमे पुराने कबूतर हैं ये। बिल्कुल ठीक है, नील दुमे पुराने कबूतर हैं जी। हाँ जी, आपको दिखाने लगे जी। यहाँ भी रखिएगा जी। बहुत आला। नहीं जी, आए आपको नील दुम्बे सियालकोटी कबूतर का शौक करवाने लगे जी, उस्ताद वाजिद भट्ट साहब की छत पे जी। जी भट्ट साहब, पर दिखाइएगा। आला यार, माशाल्लाह। अल्लाह पाक नजर बद से बचाए जी। बहुत अच्छा पल है, सियालकोटी का के हिसाब से बहुत ही अच्छा पल है। सियालकोटी में इतना अच्छा पर बहुत कम देखने को मिलता है। मज़ा है जी, बहुत अच्छा पैराशूट, आउट क्लास पैराशूट के साथ है जी। दूसरा पर दिखाइएगा भट्ट साहब। माशाल्लाह, बहुत आला पर भट्ट साहब, हकीकत में बहुत अच्छा पर है जी, इसमें कोई शक नहीं। माशाल्लाह जी, आंख दिखाइएगा जी। बहुत आला जी, दूसरी आंख दिखाइएगा जी। लेकिन क्लैरिटी आप देख सकते हैं जी, आंख बिल्कुल क्लियर है यहाँ पे माशाल्लाह। बहुत आला जी, बहुत आला जी। बट सब पंजे दिखाइएगा जी। आला जी, आला माशाल्लाह जी। बट सब बंदर दिखाइएगा इसकी। माशाल्लाह, बहुत आला, बहुत अच्छी जिसामत के साथ है यार। बट सब है सियालकोटी, लेकिन यकीन करें पूरे पॉइंट्स के साथ है माशाल्लाह, पूरे पॉइंट्स के साथ है। अल्लाह पाक नज़र बद से बचाए। माशाल्लाह जी। जी नाजिन, मुझे लगता है एक और सियालकोटी कबूतर आपके पास आपको दिखाने के लिए लाए हैं भट्ट साहब। जी भट्ट साहब, ज़रा बताइएगा इसके बारे में। ये सियालकोटी बटेरा कबूतर है जी। बटेरा कबूतर, माशाल्लाह। अच्छा जी, देखने में ये भी बहुत आउट क्लास है जी। आइए आपको दिखाते हैं, बाकी पसंद अपनी अपनी। जी भट्ट साहब, पर दिखाइएगा। बहुत आला, इसका भी पैराशूट बहुत अच्छा है जी, पर भी बहुत अच्छा है, पैराशूट भी माशाल्लाह बहुत अच्छा है जी। माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत आला जी। दूसरा पर दिखाइएगा भट्ट साहब। सियालकोटी भी आपने बहुत अच्छे रखे हैं जी। और जी शौक जो है जी। माशाल्लाह, बहुत आला। आंख दिखाइएगा जी। क्लियर, बहुत क्लियर कर गया। माशाल्लाह, बहुत आला जी, बहुत आला। भट्ट साहब पंजे दिखाइएगा। माशाल्लाह, बहुत आला जी। जी बंदर दिखाइएगा जी। ये हमारा बड़ा कबूतर है, इसको ना जरा ना लकवे की कसर आ गई थी थोड़ी सी, लेकिन ये अंडे बच्चे कर रहा है, हमारे काम आ रहा है कबूतर, इनके बचत में आ गया। हाँ जी, बचत में आ गया ये कबूतर। बाकी बड़ी असील हालत में मौजूद है जी आपके पास, बहुत असील हालत। माशाल्लाह माशाल्लाह, अल्लाह पाक इसे कायम और दायम रखे। जी भट्ट साहब, कौन से कबूतर का शौक करवाने लगे जी? सर हमारे लाल आंखों वाले कमगर कबूतर है। कमगर? हाँ जी। ले जी, कमगर ब्रीड का शौक करवाने लगे जी आपको। भट्ट साहब, ये क्या बड़ा कबूतर दिखा रहे हैं या पट्ठा दिखा रहे हैं? पट्ठा भट्टी दिखा रहे हैं। ये पट्ठा भी बड़ा होता है तो बड़ा भी इस तरह ही है जी, ये एक ही चीज है सारे। सही, वैसे देख लो, छोटा देख लो, ये तकरीबन दूसरे धागे का पट्ठा है। पट्ठा है अभी? हाँ जी। ले जी, मैंने अभी इसकी आंख देखी है, मैंने ये सवाल जान के किया है, आंख देख के नहीं लगता कि पट्ठे की आंख है, बहुत आला है माशाल्लाह। आइए जी। जी भट्ट साहब, पर दिखाइएगा। माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत आला माशाल्लाह। अल्लाह पाक नजरे बद से बचाए जी। माशाल्लाह, दूसरा पर दिखेगा भट्ट साहब। आला भट्ट साहब, माशाल्लाह, अल्लाह पाक नजर बस बचाए, बहुत अच्छा पा रहा है, पट्ठा है अभी,
और बहुत आला क्वालिटी में है, बहुत आला क्वालिटी माशाल्लाह। आग दिखाई गई, माशाल्लाह जी। दूसरी आंख दिखाईगा जी, आला भट्ट साहब, आला, बहुत आला, माशाल्लाह माशाल्लाह जी। पंजे दिखाईगा भट्ट साहब, माशाल्लाह, बहुत आला, जबरदस्त यार जी। बंदर दिखाईगा जी, बहुत आला जी, माशाल्लाह जी। भट्ट साहब बताइएगा कौन सा कबूतर दिखाने लगे हैं? ये भी मगर कबूतर है। अच्छा भट्ट साहब, अभी तक हमने ये चौथा कबूतर दिखा रहे हैं, हमने कुछ नहीं बताया इनका रिजल्ट क्या है आपके पास। आप भी अब छत बनाई हुई है, वहाँ पे भी आप छोड़े होंगे ऑब्वियसली ये नस्ल ब्रीड, तो क्या रिजल्ट है भाई? जिसका रिजल्ट ना हम रखते ही नहीं। वो तो ठीक है, आप रिजल्ट तो आपको हमें दिख रहा है, बड़े अच्छे उड़े हैं आपके, मतलब इनके भी बच्चे आपने कुछ छोड़े हुए हैं इस ब्रीड के? ये सारे छोड़ते हैं, यही तो शौक करते हैं हम। सही, यानी कि आप वही उड़ा रहे हैं, वही बच गए तो उन्हीं को जोड़ों में भी डाल रहे हैं, इनके ओरिजिनल उड़ा रहे हैं। जी सही। आइए जी, आपको एक और कमगर कबूतर दिखाओ। नारा जी? हाँ जी नर। नहीं जी, एक और नर दिखाने लगे हैं कमगर कबूतर। आइए जी जी भट्ट साहब, पर दिखाइएगा, यार ये पर भी बहुत अच्छा है आपके पास, माशाल्लाह बहुत बड़ा पल्ला है। दूसरा पर दिखाई गई, आला जी आला, आंख दिखाई गई, बहुत आला भट्ट जी, बहुत आला, बहुत आला, माशाल्लाह जबरदस्त जी। पंजे दिखाएगा जी, माशाल्लाह आला जी जी। बंदर दिखाएगा जी, माशाल्लाह भट्ट साहब चीज़ा सारियां ही चंगियां रखी हैं तुसी, अल्लाह पाक तड़े नसीब च करे जी, माशाल्लाह आमीन जी। भट्ट साहब ये भी भजन मेरे खुड्डे का बड़ा कबूतर है, लेकिन माजद के साथ आजकल जो सीजन जा रहा है सर्दियों की वजह से खुड्डे साफ नहीं होते जी जी, कबूतर थोड़ा बहुत मैला हो जाता है, तो माजद के साथ इंशाल्लाह ताला मौसम सेट होंगे तो फिर आप जैसा कहेंगे वैसा आपको कबूतर दिखा देंगे। और भट्ट साहब अच्छे कबूतर होने चाहिए, मेरे मुले की खैर है, अच्छा होना चाहिए बस। आइए जी भट्ट साहब के बड़े कबूतर दिखाने लगे जी, आपको शौक करवाने के बड़ा कबूतर दिखा रहे हैं। आइए जी जी भट्ट साहब, पर दिखाइएगा, माशाल्लाह थोड़ा सा खुलेगा और पर जी, यहाँ पे बहुत आला यार, बहुत आला माशाल्लाह दूसरा पर दिखेगा। भट्ट साहब ये कौन सी ब्रीड का कबूतर दिखा रहे हैं? ये भजन इमामदीन कबूतर है, इमामदीन ब्रीड दिखा रहे हैं इस वक्त, बड़ा कबूतर है ये। माशाल्लाह बहुत आला जी जी, आंख दिखाएगा जी, माशाल्लाह जी, अल्लाह पाक नजर बद से बचाए जी, माशाल्लाह बहुत आला जी जी। पंजे दिखाएगा जी, आला बहुत आला जी। बंदर दिखाएगा जी, बहुत आला जी, माशाल्लाह बहुत शुक्रिया जी जी। भट्ट साहब कौन से कबूतर का शौक करवाने लगे? ये भाई जाना हमारे मामदीन कबूतर हैं, ये भी कोई किसी को दिखाओ वो कहता है साधना है, कोई कहता है ये हीरा लाल कबूतर है, लेकिन हमारे ये मामदीन कबूतर हैं, इमामदीन कबूतर। हाँ जी, हमने तो जी आपकी बात करनी है, आपके घर पे हमने तो वही कहना है जो आपने कहना। हाँ जी, ले जी आइए जी, आपको इमामदीन कबूतर का शौक करवाएं जी। बाकी लाजिम कमेंट्स में बताइएगा कि ये आपकी नज़र में कौन सी ब्रीड है। जी भट्ट साहब पर खोलिएगा, ये भाई जो अभी मैंने इमामदीन कबूतर दिखाया ना जी जी, ये उसका पट्टा है। सही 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 यार, पर तो बड़ा चंगा है भट्ट साहब, बाकी गल्ला दी गल्ला बहुत अच्छे आ पा रहे दा, माशाल्लाह। और वो मैं कहना होना सोने तो सुहागा है जी, अच्छे दे नाल सोना भी है, अच्छा भी है और खूबसूरत भी है, माशाल्लाह।
ये बट साहब आपने दिखाना है जी मुझे, बाद में मैं खुद इसका शौक करना चाहूँगा जी। दूसरा पर दिखाइएगा आला भट जी, आला माशाल्लाह। आंख दिखाई गई वो तेरी खैर, अल्लाह बाग नजरे बत्तों बचाए भट साहब, मज़ा आ गया यार माशाल्लाह, वाकई च मज़ा आया यार, वाकई में बहुत मज़ा आया, बहुत अच्छी आंख है माशाल्लाह। दूसरी आंख दिखाई गई जी, इसकी आंख दूसरी भी देखना चाहिए माशाल्लाह। अल्लाह पाक आपके नसीब में करे, नजरे बद से बचाए, बहुत आउट क्लास, इंतहाई आउट क्लास कबूतर माशाल्लाह जी। पंजे दिखाएगा जी, आला बट सर माशाल्लाह जी। बंदर दिखाएगा, माशाल्लाह। और ये एक बात नाज़रीन आपको बताऊं, ये हमारा कबूतर उड़ा हुआ है जी। अच्छा, हाँ जी माशाल्लाह, उड़ाया हुआ कबूतर। हाँ जी, ये उड़ा हुआ कबूतर। क्या इसका रिजल्ट रहा है प्रवास में? ये भजन बैठते शाम को था, इसलिए इसको जोड़ों में ले आए। बहुत आला यार, बहुत अच्छा कबूतर है माशाल्लाह, बहुत आला जी माशाल्लाह, बहुत शुक्रिया जी। नाजिन आज आपको शौक करवाया वसंतपुरा में, उम्मीद है कि आपको कबूतर पसंद आएंगे। मुझे तो वाकई में अच्छे लगे, इनके कबूतर वाकई में बहुत अच्छे हैं। और मैं कई दफ़ा बता चुका हूँ कि इनके घर की ब्रीड जो है वो मैं खुद भी उड़ा चुका हूँ, मेरी छत पे भी उड़ते रहे हैं और बहुत अच्छे टाइमों पे बैठते रहे हैं, बाजियों में, सात बाजियों, क्योंकि मेरा सात बाजियों का शौक होता था, उसमें बड़े अच्छी टाइमिंग्स देते रहे इनके घर के कबूतर। बहरहाल उम्मीद है जी आपको भी पसंद आए होंगे। तो अगर पसंद आए ये वीडियो हमारी, ये कोशिश हमारी काविश पसंद आया करें, तो काइंडली सब्सक्राइब जरूर करें हमारे चैनल को, लाइक करें, शेयर करें वीडियो को, ताकि हमें भी आपकी तरफ से जो सपोर्ट हमें जिसकी ज़रूरत है वो मिल सके। तो बट साहब ये बताएं कि कोई बच्चे इस वक्त अवेलेबल है कोई सेल्स वेल करने के? आपको बता दें नाजिन के बट साहब सेल भी करते हैं, तो अगर आपको इनका नंबर चाहिए तो आप चैनल के नंबर पे, लोअर थर्ड पे नीचे स्क्रीन पे चल रहा है नंबर, आप ये इस नंबर पे व्हाट्सएप काइंडली कॉल ना किया करें, क्योंकि सारे काम मैं नहीं कर सकता। मैं वीडियो बनाना है, उसके बाद मैंने एडिटिंग करवानी है, एडिटर के पास बैठना पड़ता है, काफ़ी काम होते हैं। तो आप काइंडली मुझे कॉल ना करें, कॉल करने के बजाय व्हाट्सएप पर मैसेज कर दिया करें। जिन साहब का भी आपको नंबर चाहिए हो, वो एक दो दूसरे लड़के की ड्यूटी है, वो जब भी व्हाट्सएप ऑन करेगा, जिसका नंबर, जिन साहब का नंबर होगा अवेलेबल होगा, वो आप तक पहुँचाया जाएगा। अगर किसी का, किसी उस्ताद का या किसी दोस्त का, दोस्त भाई का नंबर किसी वजह से नहीं अवेलेबल, तो वो आपको ज़रूर बताएगा कि क्यों नहीं अवेलेबल। तो बट सब ये बताइएगा कि इस वक्त बच्चे बुच्चे हैं कोई सेल के लिए? अभी तो दे दिए हमें सारे, इंशाल्लाह अभी फिर जोड़े लगे रहते हैं। बट सब के कस्टमर काफ़ी हैं जी, निकलते रहते हैं बच्चे। चले बाहर निकले तो हमें जरूर बताइएगा जी, आगे वो बच्चों की वीडियो हम लगाएंगे, ठीक है? फिर वो दोस्त जो इंटरेस्टेड हो वो फिर आपसे बहुत शुक्रिया भट साहब आपका कि आपने अपने कीमती टाइम में से टाइम निकाला जी। नाजिन उम्मीद है जी आज का प्रोग्राम आपको पसंद आया होगा। फिर आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, हमारी सब्सक्रिप्शन बहुत कम है, बनिस्बत अगर हम मैच करते हैं व्यूवरशिप से, व्यूवरशिप उसके हिसाब से बहुत अच्छी है, लेकिन सब्सक्रिप्शन जो है वो कम है। तो काइंडली सब्सक्राइब जरूर करें हमारे चैनल को, आपकी बहुत मेहरबानी, आपका हमें आपकी सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया जी, अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। फिलहाल के लिए कैमरामैन अज़हर इकबाल के साथ फैसल मीर को इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।